अच्छा ये बताइए, हमने ट्रीटमेंट दिया आपका, अब कमर में दर्द है, अभी तो नहीं है। पैरों में कहीं दर्द है, नहीं ये दर्द है, नहीं अब एक नीचे ऊपर करके देख लो। हाँ नहीं। आप कहाँ से हैं? हम नेपाल धनगढ़ी से आए। नेपाल धनगढ़ी से। आपकी वाइफ है, जी ये कब से बीमार थी? ये ऐसे तो 4 साल हुआ। 4 साल हुआ। 4 साल से। तुम्हारी ये कमर में दर्द था, शायद घुटनों में भी था, घुटने में नहीं था। घुटनों में नहीं था, और ये दर्द था सारा, हाँ, एक कमर था, अरे ऐसे नुग नहीं, यूँ नहीं हो पाती चक्कर। 5-10 मिनट चलने से थकान जैसे हो जाता है। हाँ। ऐसे सीधा का सीधा ऐसे भी नहीं होता। ऐसे भी नहीं होता। चक्कर भी आते हैं क्या? चक्कर तो आती है, बीपी लो हो जाना, ऐसे चक्कर होना, थोड़ा सोचने से सर रात भर दर्द होना। अच्छा ये बताइए, हमने ट्रीटमेंट दिया आपका, तो आपकी बॉडी हल्की हुई है? हाँ अभी तो अब कमर में दर्द है, अभी तो नहीं है। पैरों में कहीं दर्द है, नहीं ये दर्द है, नहीं अब एक नीचे ऊपर करके देख लो। हाँ नहीं ठीक है, है। अब तो हो रहा है। आप खुश हैं? हाँ खुश है। ऐसा तो नहीं है कि पैसा आप सोचें नहीं, जा नहीं, कि नहीं। पैसा मेरा बेकार गया? ऐसा तो नहीं है। मैं यही कहता हूँ, अगर मेरी कोई वीडियो देख रहे हैं, अगर मेरा बीच में किसी ने ट्रीटमेंट रोक रखा हो, तो ये मैं पैसे नहीं लूँगा, मेरे दोबारा आ सकते हैं, मेरे पास कोई दिक्कत नहीं है। त्योहार आ सकते हैं, 4 बार आ सकते हैं, 5 बार आ सकते हैं, 10 बार आ सकते हैं। मैं ट्रीटमेंट में कोई पेमेंट नहीं लूँगा, फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट दूंगा। ठीक है, आप आ सकती हैं। गलत तो नहीं कह रहे? नहीं। ऐसा तो नहीं है मेरे पास कोई जादू की पुड़िया हो तो मैं इनके ऊपर जो घुमा के छोड़ दी कि साहब जी तो ठीक हो गई, तो मैं कोई ऐसा तो हो नहीं। तो मैं इनसे यही कहूँगा कि कोई परेशानी हो आगे को आए, ट्रीटमेंट लें। अरे ये सोचें कि मुझे कभी ऊपर वाला परेशानी नहीं किया, तो उससे दुआ करनी पड़ेगी तुम्हें कि मुझे कभी परेशानी नहीं, तो वो भगवान से दुआ करनी पड़ेगी, वो ऊपर अल्लाह से दुआ करनी पड़ेगी कि ये बिल्कुल ठीक रहे। गलत तो नहीं कह रहा? बहुत सही दुआ करनी पड़ेगी आपको। तो आप खुश हैं हमारे ट्रीटमेंट से? तो अपने नेपाल वाली बोली से बोलें और बताएं, आप बोले। अब हामी धनगढीदेखि आएको हो है, एकदम राम्रै लाग्यो। अब धनगढी हुँदै पल्लिया हुँदै अनि बरेली आयौँ, बरेलीदेखि हामी कासगञ्ज आयौँ। गाडी चाहिँ 4-5 ठाउँ चेन्ज गर्नु पर्यो। फेरि कासगञ्जदेखि हामी अहिले कुन ठाउँ अरे यो अलिगढ आयौँ। अनि अलिगढमा पनि राति 9 बजे पुग्यो। अनि यहाँ बस्ने व्यवस्था जे भाइले गरिदिनु भयो। अर्को दिन डक्टरसँग भेट भएर उपचार हाम्रो आज 4 दिन भयो। हिजो बिदा थियो, आज उपचार 4 दिन भयो। जे होस् अब एक्सर्साइज गर्नुपर्ने, मालिस गर्नुपर्ने, उहाँको सल्लाह अनुसार एकदम राम्रो लाग्यो। म एकदमै हल्टै भइसकेको थिएँ, 2 महिना बेड रेस्ट भएको। अहिले जे होस् यहाँ आएर अब उहाँले उपचार गरेर डक्टर साहबले अब मलाई सन्चो भएको छ। उहाँलाई धेरै धेरै धन्यवाद। पैसै ठुलो कुरा होइन, पैसा भन्ने कुरा त अब आफ्नो शरीर छ भने कमाउन सकिहालिन्छ होइन। हामीले बाहिर अङ्ग्रेजी दबाई किन्दा पनि अङ्ग्रेजी डक्टरलाई पनि हामीले कति लाख बुझाइसकेको हुन्छ है, त्यो हामीले सोच्नु भएन। हामीले उतापट्टि सोच्दैनौँ, तर यहाँ अब बिना अङ्ग्रेजी दबाई एउटा भनौँ पाउडर दिनुभएको छ डिब्बामा, मलमहरू दिनुहुन्छ, तेल दिनुहुन्छ, मालिसद्वारा नै आयुर्वेदिक औषधिद्वारा नै सन्चो हुने उहाँको जो एउटा टेक्निक छ, उहाँको अनुभव छ, उहाँ डक्टर साहबलाई धेरै धन्यवाद छ। हामीलाई एकदम ठिक गर्नुभएको छ र आगामी दिनमा उहाँलाई अझै राम्रो होस्, प्रगति होस्, आउने बिरामीलाई सन्चो होस्, ईश्वरको उहाँकोलाई दुआ छ। भगवानप्रति भरोसा राख्नुहोस् भन्नुहुन्छ उहाँले पनि। म पनि शिव बाबाप्रति नै भरोसा राखेर बाटोमा गाडीमा आउँदा नै मलाई सन्चो भएको जस्तो अनुभूति भयो। अनि यहाँ आएर उहाँलाई पनि भने मलाई अलि सन्चो भयो जस्तै। बाटोमै जब मैं रास्ते में आ रही थी ना, उतना टाइम ही मैं कहीं ठीक हो गया जैसा लग रहा था मुझे। तुमने सब अपनी मन की बात कह दी और मैंने बहुत बात समझता हूँ। और जो भी तुमने परेशानी झेली वो सारी अपनी मन की बात बता दी अपनी बोली में। तो आप खुश रहें। अब हजुरहरू पनि सबै अब जो बिरामी हुनुहुन्छ आउनु होला। अनि उहाँ डक्टर साहबले अब एकदम खुला दिलले हामीहरूको एकदम राम्रो सेवा गर्नुभयो। म एकदमै खुसी छु, उहाँलाई धन्यवाद छ। ऐसे ही आगे को भी खुश रहेंगे हम, और ऐसे ही आप खुश रहें और काम करते रहें, अपने परिवार को पालें और ऊपर वाला आपको बहुत दे और आप खुश रहें।